पहल हम नहीं करेंगे। अगर पहल वो करता है तो उसको ऐसा जवाब मिलेगा कि बच्चा बच्चा कुर्बान हो जाएगा, लेकिन पाकिस्तान की धरती पे किसी किस्म का कोई आंच नहीं आने देंगे इंशाअल्लाह। जब जंग होगी तो इंशाल्लाह हम अपनी फैमिली सेव कर लेंगे। बैंकर हमने बनाए हुए हैं, इसमें सेव हो जाएंगे। ठीक है। दूसरा, हम फ़ौज के साथ हैं तो हमारी फैमिलियाँ यहाँ सेव हो जाती हैं। हम थोड़ा सा ये जो चादरों वाले मकान हैं इनमें हम सेव नहीं होते। शेलिंग जब होती है फिर इन दीवारों में घुस जाते हैं। तो मोर्चे का ये है कि हम इसमें घुस जाते हैं, शेलिंग वगैरह इसमें नहीं आती, बच्चे सेव हो जाते हैं, हमारी फैमिलियाँ सेव हो जाती हैं। पहल हम नहीं करेंगे। अगर पहल वो करता है तो उसको ऐसा जवाब मिलेगा कि बच्चा बच्चा कुर्बान हो जाएगा, लेकिन पाकिस्तान की धरती पे किसी किस्म का कोई आंच नहीं आने देंगे इंशाअल्लाह। हम इधर आप पाकिस्तान के साथ हूँ। हम कभी जाने वाले नहीं हूँ, इधर ही रहने वाले हूँ। हमें थोड़े बहुत कोई बंकर चाहिए, हमारे बच्चे हैं इधर, बच्चों की हिफाजत के लिए हम शाना पेशाना पाक फ़ौज के साथ हूँ।